Mohammad Junaid Zaidi Hilale Imtiaz Sitara Imtiaz was the executive director of COMSATS and the founder director of COMSATS University Islamabad. Dr. Zaidi's professional experience spans 36 years in the diverse range of fields. The establishment of IT ventures and the development of IT policies remains the epic area of expert. Dr. Zaidi is an experienced educationist. In early 1970s, he earned his 2 master's degrees in physics and mathematics from University of Punjab. In the early 1980s, he successfully completed another master's in the field of operation research from University of Birmingham, England, UK, and subsequently earned a doctorate from there, specializing in optimization of algorithms on networking. Dr. Zaidi has served in many distinguished high-profile positions, especially in the United Nations as well as in the government of Pakistan. And he's also the member of Board of Governors of Foundation University Islamabad. Being the founding vice chancellor of a public sector university, Dr. Zaidi has a keen eye on the research grants ecosystem of Pakistan. Today he would share his thoughts specifically on effective proposal writing towards the winning research grants. Dr. Zaidi, I would request you to please take the formal session from here. Please welcome Dr. Zaidi. थोड़ा सा पीछे जाए 1998 में आई वॉज एट दैट टाइम 49 ईयर्स ऑफ एज आई वॉज वर्किंग इन ए ठीक आई वॉज वर्किंग इन एन ऑर्गेनाइजेशन इन द मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी एंड देन I was offered a job in COMSATS and they said that you have to establish an institution. Institution can be a school, a college, a university or institute itself. I was given a piece of paper, do's and don'ts, ye karna hai, ye nahi karna. And I was given 100,000 rupees, about $1,000 at that time. Fair enough, I did not have any building, any room, any chairs, any table. I had to start. I had to find an office also. And I have to find the money also. Then I thought myself, okay, what to do? Then I said that we have to have an institute. And the name was COMSAT, Institute of Information Technology. Now you are lucky at this time that you have got the information technology all over the places. At that time we hardly had an internet and not many people in information technology. We did not have a single PhD at that time in computer science in Pakistan. Then we said, okay, we start with the short courses. We started with the short courses. Then while I was doing this one, I said that we have to have a university. Now, what is the difference between a university and a college and a school? In the school, what you do, you start telling the people, this happens. How it happens, why it happens, doesn't matter. It happens. बच्चे को बता देते हैं कि ये क्या चीज़ है, कैसे है, क्या है. ये मेज़ है, इसको मेज़ क्यों कहा जाता है, किसी ने नहीं बताया. इसके बाद आते हैं आप सेकेंडरी स्कूल के अंदर. सेकेंडरी स्कूल के अंदर भी आप लॉज बता देते हैं कि न्यूटन्स का सेकेंड लॉ ऑफ मोशन ये है, ठीक है. आर्शमिडस या आर्किमिडीज का जो है ना लॉ ये है, एंड डिफरेंट लॉज आप बताते चले जाते हैं उसको. क्यों है, कैसे हैं, वो स्कूल में नहीं बताते हैं. ये होता है, बस थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट करा देते हैं. कॉलेज में आते हैं तो उसको आप बताना शुरू करते हैं कि यार इसको थोड़ा सा आगे जाओ और इसके अंदर दूसरी चीज़ें भी लगाओ, थोड़ा सा दिमाग भी लगाओ. लेकिन जब आप यूनिवर्सिटी में आते हैं तो यूनिवर्सिटी में आपने पूछना होता है कि क्यों होता है ये, वाई इट हैपन्स. वाई इट हैपन्स का मतलब ये होता है कि आपने देखना है, तजस्सुस करना है. जब तजस्सुस करना है तो फिर आपने रिसर्च करनी है, आपने आगे जाना है. यूनिवर्सिटी वो यूनिवर्सिटी नहीं होती है जहाँ पर रोज़ आना नई नॉलेज ना आए.
कॉलेजेस में स्कूल के अंदर नई नॉलेज नहीं आती, पुरानी नॉलेज को इम्पार्ट करते हैं, बताते हैं कि ये ऐसे हो गया है, ठीक है ना। आईटी आ गई, कंप्यूटर आपने उसको बता दिया कि कंप्यूटर होता है, अब कंप्यूटर के अंदर क्या कुछ करना है वो आगे यूनिवर्सिटी में देखना है। तो यूनिवर्सिटी इज़ ए प्लेस वेयर यू कैरी आउट रिसर्च एवरी डे, जहाँ पर कुछ ना कुछ नया आ रहा होता है, चाहे वो सोशल साइंसेज हैं, चाहे वो नेचुरल साइंसेज हैं, चाहे वो फिज़िकल साइंसेज हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग है, चाहे वो मेडिसिन है, हर वक्त कुछ ना कुछ वहाँ पे चीज़ आ रही होती है, निकल रही होती है, बातचीत हो रही होती है, बातचीत करने का नया तरीका आ रहा होता है। अब ये जो आपने सबने मास्क पहना हुआ है, ये अभी 1.5 साल पहले तो नहीं था ना, ये नई चीज़ आ गई है ना, और नई चीज़ आने के बाद फिर इसके बाद साथ साथ और नई चीज़ें आ गई हैं कि आपने वैक्सीन करवाना है। अब कल से रात से ही आ रहा है कि आप बूस्टर लगवा लें। अभी बूस्टर जो लगवाने का है ये कहाँ से है, ये साउथ अफ्रीकन यूनिवर्सिटी ने बता दिया कि ये जो चीज़ें हैं, ये जो हमारे यहाँ वायरस आया है, ये उस पुरानी वैक्सीन से काम नहीं करेगा, तो आपको तैयार हो जाना चाहिए। अब ये नई नॉलेज जो आई है ये कहाँ से आई है, यूनिवर्सिटी से आई है। तो बेटा जब आप लोग यूनिवर्सिटी के अंदर होते हैं तो आप सोच रहे हैं कि आपने रिसर्च करनी है, अगर आपने रिसर्च नहीं करनी है तो यू विल पेरिश, कहते हैं कि पब्लिश और पेरिश। तो ये आपने पहली चीज़ यूनिवर्सिटी के अंदर जब आएंगे तो आपने ये काम करना है। अब रिसर्च क्या चीज़ होती है, रिसर्च देखना पड़ता है। अब आप क्या करते हैं, क्लास में पढ़ाते हैं, एक सब्जेक्ट पढ़ाया आपने, वैसे में मैथमेटिक्स में ले लेता हूँ कि मैथमेटिक्स में आपने फ़र्ज़ किया कि आपने अलजबरा पढ़ाया, आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाई, आपने कैलकुलस पढ़ाया, फिर इसी तरीके से आगे जाके आपने यूनिवर्सिटी के अंदर लीनियर अलजबरा पढ़ाया और चीज़ें पढ़ाई, ठीक है। इसी तरीके से आपने मेडिसिन के अंदर कुछ और नई ही नई चीज़ें वहाँ पे पढ़ाई। अब तरीक़ेकार ये होता है कि यूनिवर्सिटी में जो प्रोफेसर्स होते हैं ना, वो पढ़ाते हैं, अपने नोट्स बनाते हैं, फिर पढ़ाते हैं, उस नोट्स को मॉडिफाई करते हैं, फिर पढ़ाते हैं, उस नोट्स को फर्दर मॉडिफाई करते हैं। 4 साल 5 साल के बाद वो नोट्स इतने अच्छे हो जाते हैं कि वो उसको बुक्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। वो बुक्स बुक बन जाती है और उसके अंदर कुछ नई चीज़ें होती हैं और कुछ पुरानी चीज़ें होती हैं, कुछ पुरानी ट्रेडिशनल चीज़ें चल रही होती हैं, कुछ नई चीज़ें होती हैं। बाजी किताब ऐसी होती हैं जो प्रोफेसर सीनियर लेवल पर पढ़ा रहे होते हैं कि वो सारी की सारी नई बिल्कुल रिसर्च होती है और वो कहीं और किसी और जगह नहीं मिल रही होती है। तो ये तरीक़ेकार होता है टीचिंग का, इम्पार्टिंग एजुकेशन का। ये जो स्टेप होता है, ये पहला स्टेप होता है रिसर्च का, जिसके अंदर आपने पुरानी नॉलेज को इकट्ठा करके किसी किताब के फॉर्म में दे दिया है। अब मुझे मेडिकल का इतना पता नहीं है, लेकिन हमारी जो फिज़िकल साइंसेज हैं, हमारे जो नेचुरल साइंसेज हैं, उसमें पाकिस्तान के अंदर ये मैनेजमेंट साइंसेज के अंदर भी, कंप्यूटर साइंस के अंदर भी, पाकिस्तान के किसी ऑथर की कोई किताब नहीं है। ये किताबें होनी चाहिए यूनिवर्सिटी के अंदर, अगर आप देखें सोचें तो आपके यहाँ भी अगर कोई होंगी तो 1, 2, 3, 4, 5 होगी, लेकिन ज़्यादातर किताबें नहीं होंगी। तो पहली चीज़ ये, पहला स्टेप जो है रिसर्च के अंदर, आप लोग बहुत यंग हैं और बहुत यंग है, बड़े अच्छे मौके पर आप लोग आए हैं कि आप लोग अपने नोट्स को संभालें, नोट्स को देखते जाएं, एक दफ़ा एक किताब से पढ़ाया, दूसरी दफ़ा दूसरी किताब से पढ़ाएगा, तीसरी दफ़ा तीसरी किताब से पढ़ाएं, तो ये आपकी 5 साल के बाद 7 साल के बाद एक किताब की फॉर्म में नोट्स बन जाएंगे। ये नहीं कि खाली नोट झाड़े उठाए क्लास में चले गए, नो, नॉट लाइक दैट। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट रिसर्च जो होगी वो आपकी किताब की फॉर्म में, बुक्स की फॉर्म में होनी चाहिए। पाकिस्तानी ऑथर्स की किताबें बहुत कम हैं, दैट इज़ वन थिंग विच वी हैव टू वर्क ऑन दैट वन, पहली बात। अब जब पढ़ाते हैं, पढ़ाने के बाद आप वही चीज़ एक्सपेरिमेंट भी कराते हैं, पढ़ाने के बाद आप नए तरीके से पढ़ाते हैं, जो सोशल साइंसेज होते हैं उसमें नए तरीके से पढ़ाते हैं, नई चीज़ें देखते हैं, अखबार में नई चीज़ें आ रही होती हैं, नए प्रोसेस हो रहे होते हैं। अब ये जो अफगान वॉर के बाद पैराडाइम चेंज हुआ है, इसको इनकॉर्पोरेट करते हैं। अब आप सोचते हैं कि कैसे हो गया, क्यों हो गया, कहाँ से हो गया, अब आगे कैसे चलेंगे ये लोग, वो भी आप देख रहे होते हैं, सोच रहे होते हैं, ये सोशल साइंसेज के अंदर होता है। तो वो जो चीज़ें होती हैं वो आप अपने नोट्स के अंदर इनकॉर्पोरेट करते हैं, अपने बुक्स के अंदर इनकॉर्पोरेट करते हैं, और वो चीज़ें सारी की सारी आ जाती हैं। किताबें पुरानी हो जाती हैं, उसको कोई पढ़ता नहीं है, पूछता नहीं है, और उसको आगे आप करके जा रहे हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि जब आपने वहाँ पर मास्टरी कर ली तो फिर इसका मतलब ये है कि रिसर्च के अंदर आप आ गए। जब रिसर्च में आ गए हैं तो भी हम ये डिस्कस करेंगे कि इफ़ेक्टिव प्रपोजल राइटिंग क्या होती है, क्या रिसर्च क्या होती है, और रिसर्च को हम कैसे लेके चलते हैं। जब रिसर्च आप कर रहे होते हैं तो आप इसको आगे फर्दर लेके जाना चाहते हैं,
और उसमें देखते हैं कि इसमें इनोवेशन क्या है, क्या नई चीज़ क्या हुई हुई है। रिसर्च में से कुछ ना कुछ चीज़ नई निकालनी होती है, चाहे वो सोशल साइंसेज है, चाहे वो आपके पास मेडिकल साइंसेज है, हेल्थ साइंसेज है, कुछ भी नई चीज़ निकालनी है तो उसको कहते हैं हम इनोवेशन या इन्वेंशन। बहुत कम आजकल इन्वेंशन हो रही है, लेकिन हो रही हैं। इनोवेशन जो होती हैं वो ज़्यादा होती हैं। और इनोवेशन जब आपने कर ली है तो किसके लिए कर ली है, आप उसको आगे लेके जाते हैं, जिसको हम कमर्शलाइजेशन कहते हैं, कि वो आप जाके आगे लेके जाते हैं और उसके पैसे बनाते हैं। अब ये चीज़ किसी ने बनाई है, किसी ने देख के की है ना, इनोवेट की है, और इनोवेट के बाद उसने कमर्शलाइज कर दिया, उससे पैसे बन गए। तो अब इसी तरीके से हमारे यहाँ पाकिस्तान में ये हो रहा था 2000 तक कि खाली टीचिंग होती थी, रिसर्च नहीं होती थी। MSc पास अगर आपने कर लिया पुराना वाला, या BE कर लिया, या MBBS कर लिया, तो आप पढ़ाया करते थे। यू आर क्वालिफाइड इनफ टू टीच। तो यही लेक्चरर होता था, फिर इसके बाद असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर, प्रोफेसर। कोई ज़रूरत नहीं थी कि PhD आप करें या ना करें। लेकिन उसके बाद 2000 के बाद जब वो नई पॉलिसी वगैरह आई, तो उन्होंने कहा कि नहीं जी, हमने PhD होने चाहिए पढ़ाने के लिए, हमारे पास MS होने चाहिए पढ़ाने के लिए। यानी अब टीचिंग के अंदर उन्होंने कहा कि नहीं, ये जो सिंपल BS है ये टीचिंग नहीं कर सकता, BE टीचिंग नहीं कर सकता, MBBS टीचिंग नहीं कर सकता, इसको MS या MPhil वगैरह करना पड़ेगा। तो जब ये MS और MPhil करना पड़ेगा, तो ये कैसे लोगों ने किया, लोगों ने अपने आप को नए नए कोर्सेज बनाए, नए नए सिलेबस बनाए, खुद भी पढ़ा और दूसरे लोगों को भी पढ़ाया, एंड दैट्स हाउ दिस स्टार्टेड। फिर उसके बाद ये जो चीज़ें थी ना, ये कुछ इंडिविजुअल लेवल पे हो रही थी, तो हमने फिर ऐसा सोचा, हमने मुराद है कि ये जो एजुकेशनिस्ट है, उन्होंने ये सोचा कि जी ये जो चीज़ें हैं ना, ये इदारे मुल्क के अंदर भी होने चाहिए, और मुल्क के अंदर होने चाहिए और यूनिवर्सिटी के अंदर होने चाहिए, यूनिवर्सिटी के अंदर होना चाहिए, इदारों में होने चाहिए। तो उन्होंने और एक बना दिया, ऑफिस ऑफ रिसर्च इनोवेशन एंड कमर्शलाइजेशन। अब इसका मतलब क्या हुआ, रिसर्च इनोवेशन कमर्शलाइजेशन के पहले जनाब आपने टीचिंग करनी है, टीचिंग के बाद रिसर्च करनी है, रिसर्च के बाद इनोवेशन करनी है, उसके बाद फिर कमर्शलाइजेशन करनी है। तो दिस इज़ अ प्रोसेस विच हैज़ टू बी स्टार्टेड। अब रिसर्च होनी शुरू हो गई, इनोवेशन होनी शुरू हो गई, कमर्शलाइजेशन होनी शुरू हो गई। जब ये चीज़ें रिसर्च इनोवेशन कमर्शलाइजेशन होने लगी, तो उन्होंने कहा कि जी अब आप प्रपोजल लाएं। HEC ने भी कहा कि हमारे पास फंडिंग है, यूनिवर्सिटीज़ ने भी कहा हमारे पास फंडिंग है, आप प्रपोजल लाएं। अब प्रपोजल लिखने के लिए एक तरीक़ेकार होता है, और वो तरीक़ेकार क्या होता है वो हम थोड़ा सा भी डिस्कस करेंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है इफ़ेक्टिव प्रपोजल राइटिंग टूवर्ड्स विनिंग द रिसर्च ग्रांट। अब इसी को अगर हम एनालाइज कर लें, इसको देखें तो सही ना, पहली चीज़ ये प्रपोजल राइटिंग। प्रपोजल आपने बहुत ज़िंदगी में सुने होंगे, शादी का भी प्रपोजल होता है और दूसरा भी प्रपोजल होता है, हर तरह की चीज़ें आप बनाते हैं। अब वो जो प्रपोजल होते हैं वो ज़रा सोच के समझ के करनी पड़ती है कि आपने एक नई जो बात कर रहे हैं, आप प्रपोज जो कर रहे हैं, वो सही है या गलत है। उसके अंदर बाज़वत चीज़ें गलत होती हैं, बाज़वत चीज़ें स्ट्रक्चर होती हैं, और बाज़वत प्रपोज़ल फ़ौरन हिट हो जाती है आपकी कोई प्रपोज़ल। अब आपने कहा कि यार 2020 क्रिकेट होना चाहिए, अब ये किसी ने प्रपोज़ल तो दिया होगा, ये प्रपोज़ल जब दिया है तो उसके बाद हो सकता है उसी वक्त हिट हो गई, हो सकता है कुछ टाइम लगा। इमरान ख़ान साहब जब ये क्रिकेट खेलते थे, तो इनके दो दफ़ा ऐसा हुआ कि ये बिल्कुल मैच इसलिए हार गए कि इनको दोनों दफ़ा, एक दफ़ा इनको और एक दफ़ा इनके पार्टनर को गलत आउट दे दिया गया। तो इन्होंने कहा कि एक न्यूट्रल एम्पायरिंग होनी चाहिए। तो अब देखें, जब पाकिस्तान और इंडिया का मैच होता है तो ऑस्ट्रेलियन एम्पायर होता है या ब्रिटिश एम्पायर होता है। तो अब इनकी उसी वक्त की जो थी वो उसी वक्त हिट नहीं हुई, बड़ा टाइम लगा, और टाइम लगने के बाद ये चीज़ हो गई और इनकी ये चीज़ मंजूर हो गई। तो अब सबसे पहली चीज़ जो है हमारे पास ये है कि प्रपोजल राइटिंग है, आपने कोई नई चीज़ लिखनी है और नई चीज़ जो है ना आपने बतानी है कि कैसे लिखनी, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ ये है कि इफ़ेक्टिव होने चाहिए। इफ़ेक्टिव का मतलब ये है कि दूसरे जो आदमी को ये चीज़ पसंद आ जाए, ये चीज़ उसको असर कर जाए, तो ये इस तरह से लिखना है, इफ़ेक्टिव प्रपोजल राइटिंग। ये भी लिख लिया आपने जी, इफ़ेक्टिव प्रपोजल राइटिंग। अब तीसरी चीज़ जो है ना, विनिंग द रिसर्च ग्रांट। अब ये रिसर्च ग्रांट भी आपने विन करनी है इसको इफ़ेक्टिव प्रपोजल राइटिंग से। अगर आप वो प्रपोजल लिखेंगे और अच्छी तरह से लिखेंगे ग्रांट मिल जाए, तो आपने देखना है कि किस चीज़ किसके लिए आप लिख रहे हैं। आप साइंस फाउंडेशन के लिए लिख रहे हैं, आप अपनी यूनिवर्सिटी के लिए लिख रहे हैं, आप अपने HEC के लिए लिख रहे हैं, या आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए लिख रहे हैं, या हो सकता है कि आप न्यूक्लियर एनर्जी के लिए लिख रहे हैं,
वगैरह वगैरह, तो आपने किस के लिए लिख रहे हैं ग्रांट, वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपने अपनी यूनिवर्सिटी के लिए लिख रहे हैं तो आप सोचते हैं कि यार ये जाएगी किसके पास। अच्छा जी, ये वो लोग हैं जो कि वो करते हैं। अच्छा, वो लोग क्या पसंद करते हैं, ज़्यादातर एलिबोरेट किस्म की ग्रांट लिखते हैं। वो क्या समझ सपोज करते हैं यार, वो वहाँ पे तो कंप्यूटर साइंस का बंदा बैठा हुआ है, वो ये इस तरह का चीज़ देखते हैं, तो आप ज़रूर देखते हैं। तीसरी चीज़ ये है कि जब जिस वक्त आप ग्रांट लिख रहे होते हैं, मिसाल के तौर से वेलकम लेबॉरेटरीज़ के लिए आप ग्रांट लिख रहे हैं, मिसाल के तौर से आप फाइजर के लिए ग्रांट लिख रहे हैं, तो आप देख रहे होते हैं कि इनका इंटरेस्ट क्या है, क्या इनका इंटरेस्ट ये है या नहीं है। एक स्वीडन के अंदर है IFS, इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ साइंस, वो बड़े ग्रांट देते हैं, तो लेकिन वो किस तरह की ग्रांट देते हैं, किसको देते हैं, वो भी आपको देखना पड़ता है। पहली चीज़, अगर आपने पेपर लिख रहे हैं, खाली रिसर्च ग्रांट के लिए लिख रहे हैं, पेपर लिख रहे हैं, हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू के लिए आपने पेपर लिख रहे हैं, तो वो आपने देखना है कि किस किस्म का पेपर लिखना है। पहले उसके पेपर को देखेंगे, वो किस तरह के पेपर लिख रहे हैं लोग, बाग इंडिया के लोग कैसे लिख रहे हैं, पाकिस्तानी लोग लिख रहे हैं या नहीं लिख रहे, वगैरह वगैरह आप देखेंगे। इसी तरीके से अगर साइंस के अंदर कोई नई चीज़ आपने बिल्कुल इन्वेंट की, तो अगर आपने साइंटिस्ट नाम है उसका, तो वो जो साइंस का नाम है उसके अंदर अगर आपने पब्लिकेशन करनी है, तो आपने किस तरह करनी है, ये बिल्कुल जनरल किस्म पर चीज़ें जाएगी, और उसका इम्पैक्ट फैक्टर जो है ना, वो पता है 40 से 42 के करीब, तो वो आप उसको देख के आप पब्लिकेशन करेंगे। तो अब हमने इसको एनालाइज कर लिया कि जी पहले तो प्रपोजल राइटिंग होनी चाहिए, प्रपोजल राइटिंग इफ़ेक्टिव होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए। अच्छी किस लिए होनी चाहिए, क्योंकि हमने रिसर्च ग्रांट विन करनी है, और रिसर्च ग्रांट का क्या मतलब है कि हमारे पास पैसा होना चाहिए। हमारे पास पैसा इस वक्त नहीं है। अब आप यूनिवर्सिटी में आते, यूनिवर्सिटी में आपको ये पेंसिल भी मिल जाती है, आपको लैपटॉप भी मिल जाता है, आपको पावर पॉइंट भी मिल जाता है, आपको ये चीज़ें भी मिल जाती हैं। ये चीज़ें प्रिज्यूम की जाती हैं कि वहाँ पर यूनिवर्सिटी के अंदर होंगी। अब ये जो रिसर्च ग्रांट विन करते हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि आपको कोई चीज़ चाहिए, या तो आपको लोग चाहिए, ह्यूमन रिसोर्सेज चाहिए, या फिर आपको कोई इक्विपमेंट चाहिए, या आपको कंज्यूमेबल चाहिए, या आपको कोई बाहर का ट्रिप करना है, वहाँ जाके किसी से डिस्कस करना है, वगैरह वगैरह। तो ये चीज़ें जो होती हैं, ये रिसर्च ग्रांट इसलिए लिखी जाती है ताकि आपके पास फंडिंग मौजूद हो, और फंडिंग मौजूद में होने के बाद आपके पास बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाती हैं। अगर आपका रिसर्च प्रपोजल बहुत छोटा है, तो आप साइंस फाउंडेशन में, आप अपनी यूनिवर्सिटी में दे देंगे, 2 लाख का है, 3 लाख का है, 5 लाख का है, और बाकी यूनिवर्सिटी के अंदर फंडिंग ज़्यादा है। जब फंडिंग ज़्यादा है तो आपके पास कोई मसला नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर आपके पास उससे ज़्यादा फंडिंग चाहिए, मिसाल के तौर से आपको 5 मिलियन चाहिए, तो आप HSC को लिखेंगे। HSC 20 मिलियन तक के आपको ग्रांट दे देता है, और 20 मिलियन अगर 3-4 आदमी विन कर ले, तो आप देखें कितने पैसे होंगे। मैं आपको कॉमसेट्स की बताता चलूँ, क्योंकि कॉमसेट्स का मेरा तजर्बा है। जैसे मैंने आपको बताया कि हमने पहले सोचा था कि यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, जब यूनिवर्सिटी होनी चाहिए तो रिसर्च होनी चाहिए, रिसर्च होनी चाहिए तो उस पर PhD होना चाहिए, PhD जो होना चाहिए तो उसके पास फंडिंग भी होनी चाहिए, जब PhD होने चाहिए तो उनके पास लेबॉरेटरीज भी होनी चाहिए। तो ये हमने स्टार्ट किया, और स्टार्ट करने के बाद इस वक्त तकरीबन जो है ना, वो 3000 के करीब इम्पैक्ट फैक्टर जनरल में पब्लिकेशन करते हैं। कॉमसेट 3000 पब्लिकेशन करता है ऑन दी एवरेज इम्पैक्ट फैक्टर में। उसके बाद नीचे है कायदे आज़म यूनिवर्सिटी, 800-900 पब्लिकेशन करती है, नेक्स्ट है फिर 400-300-400 पब्लिकेशन, 500 के करीब करती है। सो दैट्स हाउ वी, जब हमने फोकस ये किया कि हमने रिसर्च करनी है, हमने लोगों को भेजा PhD करने के लिए, हर साल 100 लोग कॉमसेट से, अभी भी इस पेंडेमिक में भी 100 लोग PhD करने जाते हैं वहाँ से। अब ये जो चीज़ें हैं हमने तैयार की, जो आपके सीनियर लोग हैं उन्होंने तैयार करनी है, जो आप लोग जूनियर हैं, यंगर हैं, उन्होंने PhD करनी है। PhD क्या चीज़ है? कोई नई चीज़ नहीं है, लेकिन उसके अंदर एक आपको इंडिपेंडेंटली किसी भी नए प्रॉब्लम को हैंडल करने का तरीका सिखाया जाता है, यानी रिसर्च कैसे की जाती है वो उस पर सिखाया जाता है। कभी भी कोई मुश्किल आ जाए तो आप उसके अंदर काम कर सकते हैं। PhD का ये मतलब नहीं होता कि आप उसी के अंदर मास्टर हो जाए, हो सकता है उसी के अंदर मास्टर हो जाए, लेकिन आपके पास कभी कोई प्रॉब्लम आ जाए तो वो उसको आप हैंडल कर सकें। जब न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया था 1938-39 में, तो उसके लिए एक टीम बनाई गई, और टीम बनाने के अंदर उसमें फिजिसिस्ट थे, मैथमेटिशियन थे, केमिस्ट थे, सारे मुख्तलिफ तरह के लोग थे, सबको इकट्ठा करके बिठाया गया और उनसे कहा गया कि इस तरह का ये चीज़ बनानी है। किसी ने कंसीव कर ली थी, और उसने कंसीव करने के बाद फिर ये न्यूक्लियर एनर्जी वहाँ से शुरू हुई। तो अब जनाब आगे चलते हैं। ये जो चीज़ है ना, इसको अगर आप समझ लें,
तो आप आगे चल सकते हैं कि आपने ये जो टॉपिक लिया है, जो मुझे टॉपिक दिया है, ये बड़ा डिफ़िकल्ट सा टॉपिक है, लेकिन अगर आप देख लें कि सिर्फ और सिर्फ रिसर्च ग्रांट कैसे लिखते हैं। अब रिसर्च ग्रांट और इफ़ेक्टिव रिसर्च ग्रांट और इफ़ेक्टिव ग्रांट फॉर विनिंग मतलब आपने पैसे लेने के लिए करना है, तो वो ज़रा तीनों मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं। तो पहली चीज़ ये है कि आप लोग क्योंकि फाउंडेशन यूनिवर्सिटी से हैं, मैं फाउंडेशन यूनिवर्सिटी के गवर्निंग बोर्ड पे हूँ, आपके पास 30 मिलियन रुपीज़ मौजूद हैं। अगर 30 मिलियन रुपीज़ आप खर्च कर लेंगे तो हम और कर देंगे एलोकेट। पिछली दफ़ा 30 मिलियन खर्च नहीं हुए थे, 4-5 मिलियन खर्च हुए थे। तो अगर आप रिसर्च ग्रांट यहाँ पर लेंगे, आपके अपने पास मौजूद है, आपको बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं है। इस तो आज के लेक्चर से प्रेजेंटेशन से ये फ़ायदा होगा कि आप लोग सब एक रिसर्च ग्रांट एक एक लिखें, और लिखने के बाद क्या होगा, रिजेक्ट ही हो जाएगी ना। लेकिन जब तक कि आप लिखेंगे नहीं तो कैसे काम आगे चलेगा, और जब आप लिखेंगे नहीं और विन नहीं करेंगे तो वो पैसे आगे नहीं जाएंगे। जब हमारे पास ऊपर आता है गवर्निंग बोर्ड में, तो वहाँ लोग कहते हैं यहाँ पे तो लोग काम ही नहीं करते, यहाँ तो रिसर्च ही नहीं करते, तो आप ये क्यों पैसे देना चाहते हैं। अब जल्दी जल्दी हम ये जो चीज़ें इसको ब्राउज़ करेंगे, और ब्राउज़ करने के बाद फिर हम आपस में डिस्कशन करेंगे। अच्छा, ये चीज़ आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि ये इसकी कॉपी आपको हम फॉरवर्ड कर देंगे, बिल्कुल ये चीज़ फॉरवर्ड कर देंगे, और आगे जो है ना वो उसके ऊपर रेफरेंसेस भी दिया है, तो आपको पता चल जाएगा कि रेफरेंसेस क्यों दिए। नेक्स्ट मैं करूँ इसी से ही, इससे करूँ, इससे करूँ, इससे करूँ। अब ये देखें, ये चीज़ बिल्कुल सिंपल सी है, देखते जाएं आप। व्हेन यू हियर योर प्रोफेसर मेंशन ए रिसर्च प्रपोजल, वो कहता है कि आपने रिसर्च प्रपोजल लाए, रिसर्च प्रपोजल लिखे, तो आपने क्या कहा, आपके दिमाग में दो चीज़ें आ जाती हैं। दो चीज़ें आ जाती हैं कि पहले तो चीज़ ये है कि आपने पढ़ना है इस लिटरेचर को, इस जगह देखना है, और दूसरी चीज़ आती है कि नई चीज़ करनी है। ठीक है, अब नई चीज़ क्या होगी, फ़ौरन आपने सोचना है। अब ये जो है ना, ये जो प्रेजेंटेशन है, इसमें मैं क्या कहूँ, राइट नाउ वी विल ट्राई टू आंसर ऑल ऑफ़ योर क्वेश्चंस एंड विल हेल्प यू कॉन्फिडेंटली टू राइट वन। इसके बाद हम ये जो प्रोसेस बताएंगे, इसका मतलब ये होगा कि आप एक रिसर्च प्रपोजल लिख सकते हैं, फिर देन बाई देन यू विल बी ए रिसर्च प्रपोजल प्रो। प्रो क्या चीज़ होती है, माहिर हो जाते हैं आप, टेनिस प्रो बन जाते हैं आप, स्क्वाश प्रो बन जाते हैं, अपना रिसर्च प्रपोजल लिखने के आप एक्सपर्ट बन जाएंगे। अब क्या चीज़ है, गोल ऑफ रिसर्च प्रपोजल क्या है, पहली चीज़ ये है कि आपकी बैकग्राउंड क्या है। आपकी अगर बैकग्राउंड नहीं है तो आपने बैकग्राउंड बनानी है, और आगे क्या करना है। दूसरी चीज़ ये आउटलाइन ऑफ रिसर्च क्या होगी आपकी, शुड बी हाउ एंड वाई होना चाहिए, कैसे और कहाँ पर होना चाहिए, वाई वाई इट शुड बी, कैसे होना चाहिए। मेयर ऑफ रिलीवेंसी विद टारगेटेड फील्ड, कि ये जो चीज़ आप कर रहे हैं ये टारगेटेड फील्ड के तो जाएगी या नहीं जाएगी। मिसाल के तौर से आप फिज़िक्स कर रहे हैं, और फिज़िक्स के लिए आप सोच रहे हैं कि ये बायोलॉजी में जाएगी, बायोलॉजी में जाती है ना फिज़िक्स की बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं, अब न्यूक्लियर सारी जो मेडिसिन है वो सारी की सारी फिज़िक्स के अंदर है, और जा रही है बायोसाइंसिस के अंदर या मेडिकल साइंसिस के अंदर। अब ये जो चीज़ है, नेक्स्ट जब आपकी प्रपोजल है ना, उसके अंदर कुछ ना कुछ एकेडमिक मेरिट होना चाहिए, एकेडमिक मेरिट होना चाहिए, यानी खामखाई के अंदर हवा में बात नहीं होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ ये है कि रिसर्च मेथडोलॉजी आप क्या कर रहे हैं, किस तरह की रिसर्च करेंगे, आप प्रैक्टिकल करेंगे, आप हैंड्स ऑन करेंगे, आप क्वांटिटेटिव करेंगे, क्वालिटेटिव करेंगे, रिसर्च मेथडोलॉजी क्या होगी। नेक्स्ट, अच्छा जी, लेंथ ऑफ रिसर्च प्रपोजल ये कितने की होनी चाहिए, कितनी बड़ी होनी चाहिए, ये हमेशा सवाल किया जाता है कि आपकी लेंथ कितनी होनी चाहिए। ये आपने गौर से देखना है कि आप लोग आप भेज कर रहे हैं, खामखाई में लफाजी नहीं होनी चाहिए खामखाई के अंदर। अगर अब आप लोग अगर किसी बीएस के बच्चे को करवा रहे हैं कोई रिसर्च, तो उसके हिसाब से ही रिसर्च होनी चाहिए, उसकी नॉलेज कितनी है वो उसको देखना चाहिए। अगर एमएससी के किसी स्टूडेंट को आप करा रहे हैं तो फिर क्या होना चाहिए, पीएचडी की अगर रिसर्च हो रही है तो वो किस तरह की हो रही है। अब पीएचडी की रिसर्च के अंदर दो तीन चीज़ें खास होती हैं। पहली चीज़ ये होती है कि आपने इनफ लिटरेचर सर्वे किया होना चाहिए, इनफ लिटरेचर सर्वे होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि कोई ना कोई नई चीज़ होनी चाहिए, अगर नई इनोवेशन नहीं होनी चाहिए तो पुरानी चीज़ को आप रिफ्यूट करने की ये चीज़ गलत थी। तो और तीसरी चीज़ जो होती है कि ऑल नेसेसरी आइटम मस्ट बी इंक्लूडेड, जो कुछ चीज़ें उसके अंदर, अगर फाइनेंसिस की बात है तो फाइनेंसिस भी होनी चाहिए,
उसके अंदर कोई हिस्ट्री की बात है तो हिस्ट्री भी होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें उस रिसर्च प्रपोजल के अंदर इंक्लूड होनी चाहिए। फिर स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, ये टिपिकल है, आप ये तो बहुत ही जल्दी बोर हो जाते हैं, तो इसके लिए उस आपने रिसर्च प्रपोजल लिखनी है ना, ये बड़ी शॉर्ट और क्रिस्प होनी चाहिए। ये ख्याल रखें कि उन्होंने शाम को प्रैक्टिस भी करनी होती है, तो इसलिए रेपिटेशन ऑफ सेम वर्ड्स नहीं करनी है बार बार। ये एक अफसोस की बात है कि पाकिस्तान के अंदर जो है ना, ख़ास करके मेडिकल साइंस में इतने रिसर्चर्स नहीं हैं जितने होने चाहिए, ठीक है ना। अगर हम लोग सारे रिसर्च की तरफ चले जाएँ तो बहुत ही कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। फिर लास्ट है, ये तो सिंपल सी चीज़ है कि सेंटेंसेस मस्ट बी स्मॉलर, बहुत छोटे छोटे से लिखें, क्योंकि हमारी लैंग्वेज जो है इंग्लिश नहीं है, तो हम सोचते हैं कि सेंटेंस कितना बड़ा नहीं होना चाहिए, हम घुमाने की पेश करने की कोशिश करते हैं। फिर बैकग्राउंड सिग्निफिकेंस क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ दिस रिसर्च क्या होगी, ये जो टॉपिक है ना इंपॉर्टेंस ऑफ रिसर्च, ये ज़रूर देखना पड़ता है और इसी को फोकस करते हैं, क्या इंपॉर्टेंस क्या है आपकी रिसर्च की, क्या करेगा, क्या इंपॉर्टेंस है इसकी। अब मलेरिया जो है वो भी अभी तक हमारे यहाँ चल रहा है, मलेरिया का आगे जो डेंगू आ गया है वो भी अब चल रहा है, तो अब इसमें देखेंगे इंपॉर्टेंस आपकी रिसर्च क्या होगी, किस तरीके से होगी। और इसके बाद दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपने कोई नई चीज़ नहीं बनानी है तो आप पुरानी किसी चीज़ को चैलेंज कर रहे हैं कि यार ये चीज़ ठीक नहीं है, ये मेडिसिन जो आपने हम दे रहे हैं ये मेडिसिन ठीक नहीं है, अभी नई मेडिसिन नहीं आई है लेकिन पुरानी का जो है ना बड़ा असर है। मैं डायबिटिक हूँ तो मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप चाय में चीनी मत डाला करें, जो कहते हैं कि चाय में चीनी मत डाला करें वो कहते हैं वो स्वीटनर डाल दिया करें, और जो स्वीटनर के ख़िलाफ़ है वो कहते हैं कि यार तुम्हारी जो याददाश्त है वो सारी की सारी कमज़ोर हो जाएगी, इससे बेहतर है कि तुम चीनी ही डाल लो। तो अब ये चीज़ें जो है ना रिफ्यूट करने की चीज़ें होती है। नेक्स्ट, अब लिटरेचर रिव्यू तो आपने करना ही करना है, अब लिटरेचर रिव्यू में क्या चीज़ है, अब आपने जो सोर्सेज हैं, ऐसा नहीं है कि किताब आप पढ़ते रहे किताब, दैट्स नॉट अ थिंग, आपने वो पढ़ना है रिसर्च, वो चीज़ देखनी है जहाँ से आपने आगे चलना है। अगर किताब से लेके आगे चलना है तो वो किताब ज़रूर पढ़ लें, अगर आपने वेबसाइट से आगे लेके चलना है तो वो पढ़ लें, अगर वे एक वेबसाइट दे रही है तो दूसरी वेबसाइट देखें, तीसरी वेबसाइट देखें वगैरह वगैरह, आजकल तो आ ही रहा है। फिर दूसरी बात ये बताएं कि आपने ये जो रिसर्च मटेरियल क्यों चूज़ किया है, ये भी जस्टिफाई करें कि आपने वो क्यों नहीं किया, आपने ब्रिटिश लिटरेचर को क्यों चूज़ किया है, आपने चाइनीज़ लिटरेचर को क्यों नहीं चूज़ किया, चाइनीज़ भी तो वही काम कर रहे हैं जो ब्रिटिशर्स कर रहे हैं, तो वो भी बताएं कि आपने वो क्यों नहीं किया है, एंड सिमिलरली कि ये जो आपने रिसर्च की है ये आपके काम में कैसे एम्प्लॉय होगी। ठीक है जी, नेक्स्ट ये ज़रा सा गौर से देख लें कि रिसर्च डिज़ाइन और मेथड्स कैसा होगा, इसको देख लें एक दफ़ा कि रिसर्च आपकी एक्सपेरिमेंटल है या कोरिलेशन है, किसी दूसरे के साथ आप इसको रिलेट कर रहे हैं, ठीक है ना। आपने अगर खुद एक्सपेरिमेंट करके प्रूव करना है कि ये चीज़ इस तरीके से है तो कितनी रिसर्च वो होगी इसके अंदर, एंड सो ऑन सो फोर्थ। फिर टूल्स कौन से हैं जो आप डेटा कलेक्शन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, डायरेक्ट कर रहे हैं, सेकेंडरी सोर्सेज से कर रहे हैं या इनडायरेक्टली सोर्सेज हैं, ठीक है। ये लास्ट है ना, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है, हाउ टू टैकल इफ़ देयर इज़ एनी ऑब्स्टेकल इन डूइंग रिसर्च। मिसाल के तौर से कि अगर आप कुछ कर रहे हैं एनवायरनमेंट साइड पे कर रहे हैं और आपने बलूचिस्तान जाना है और बलूचिस्तान के अंदर वहाँ पर तो डिफरेंट दहशतगर्दी वगैरह हो रही है, तो आप कैसे करेंगे, इसको भी चीज़ें देखें कि आप ऑब्स्टेकल क्या क्या हो सकती हैं। आजकल जो है वो ये भंग है ना, इसके ऊपर काफ़ी काम हो रहा है और कनाडा ने कहा है कि ये इसको आप हमें दें काफ़ी सारा करके, क्योंकि ये मेडिसिन में इस्तेमाल होती है, ठीक है ना। अब इसके अंदर कुछ यहाँ पर करने में कुछ एतराज़ात भी हो रहे हैं कि इसको करें या ना करें। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप खुद करना चाहें, हमारे यहाँ तो नहीं होती है कि ये पिक के ऊपर आपने रिसर्च करनी है, तो हमारे यहाँ तो रिसर्च नहीं होती है, इसके अंदर प्रॉब्लम्स आएंगे। अगर आप उसकी किसी फैट के ऊपर रिसर्च करना चाहते हैं तो यू विल नॉट बी एबल टू डू इट इन पाकिस्तान, तो इस किस्म की चीज़ों को भी ज़रा देखना पड़ता है। फिर सपोजिशन एंड इम्प्लीकेशन क्या चीज़ है,
यू मस्ट आर्ग्यू दैट हाउ एंटिसिपेट योर वर्क मॉडिफाई. आप ये देखें कि पहले दिन से जब आप सोच रहे हैं कि हाँ हाँ ये जो चीज़ें होगी कुछ ना कुछ इसका रिसर्च होगा, रिसर्च का इसका कुछ इम्पैक्ट आएगा, ठीक है ना. शुरू के अंदर आपको नहीं पता होगा कि ये इसका क्या असर हो रहा है, लेकिन डेफिनेटली यू विल बी एबल टू थिंक. थोड़ा सा आप सोचना तो पड़ेगा ना इसको कि क्या करना है, कैसे आगे लेके जाना है. लास्टली ये योर वर्क कैन चैलेंज अदर्स और मे क्रिएट प्लॉजिबल असम्पशंस. कि किसी ने पहले काम किया हुआ है, किसी ने कोई एक फ़िलासफ़ी दी हुई है, चाहे वो सोशल साइंसेस के अंदर है, चाहे वो नेचुरल साइंसेस के अंदर, तो आप उसको चैलेंज कर रहे हैं, चैलेंज करेंगे या नहीं करेंगे. अब मिसाल के तौर से जो हिस्ट्री के अंदर है ना, अब टू नेशन थ्योरी जो थी ना, इसको भी चैलेंज किया जा रहा है. टू नेशन थ्योरी के ऊपर भी बातचीत की जा रही है, तो आप देखेंगे कहेंगे नहीं ये ठीक है बिल्कुल, मैंने जो चेक किया फर्स्ट क्लास है, हमें चाहिए था पाकिस्तान. अगर हम पाकिस्तान नहीं चाहते तो देखो जो इंडिया में आजकल हाल हो रहा है क्या हो रहा है, इसको भी आप कर सकते हैं. एंड सिमिलरली आपने दूसरे कोई चीज़ों को, तो दूसरे को कहते हैं कि नहीं यार पाकिस्तान नहीं बनना चाहिए था, तो बस अखबार वो कहते हैं कि हमारे ये नुकसान हुआ वो नुकसान हुआ, उसको जस्टिफाई करते हैं, हम दूसरी तरह जस्टिफाई करते हैं. हम कहते हैं होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए. अगर पाकिस्तान आज नहीं होता तो फिर जो इंडिया में हाल हो रहा है लोगों का, वही हाल हमारा भी होता, सारी जगह पर वही हाल हो जाता, तो बस अखबार करनी चाहिए. वी आर थैंकफुल टू अल्लाह एंड टू कायदे आज़म के ये चीज़ें हो गई. अब जब आपने कंक्लूजन कर रहे हैं रिसर्च प्रपोजल में, तो ये आप क्या अचीव करेंगे इसके अंदर, रीइंफोर्स योर रिसर्च पर्पस. आपने दोबारा से बताना है कंक्लूजन के अंदर कि जी मैंने ये रिसर्च करनी है और इसके मैं ये चीज़ करना चाहता हूँ, ये चाहती हूँ. रैप अप ऑल योर वैल्यूएबल फाइंडिंग्स, जो भी आपने उसमें करना है यहाँ पर उसमें सम अप करें. कंक्लूजन जो होता है वो ज़रूर पढ़ते हैं और डिटेल में पढ़ते हैं लोग बाग, एंड दैट्स हाउ. और ये जो कंक्लूजन है ना, दैट इज़ योर मेक और ब्रेक, ठीक है. नेक्स्ट है इस मस्ट बी एन एसेंस ऑफ योर होल रिसर्च प्रपोजल. इसको जो आपने पूरे प्रपोजल बना रहे हैं उसको आपने देखना. बिब्लियोग्राफी तो ऑब्वियसली कर लें, लेकिन बिब्लियोग्राफी में भी वो चीज़ मत डालें जो कि ज़रूरत ना आए. हर एक को पता है कि आपने वो टेक्स्ट बुक पढ़ी हुई है, उस टेक्स्ट बुक को मत रेफ़र करें. हर उसको एडवांस बुक को भी अगर आप अच्छी रिसर्च प्रपोजल लिख रहे हैं तो उसको मत करें. वो देखते हैं कि कितना करंट आप हैं, क्योंकि रिसर्च में तो आपने करंट चीज़ें देखनी है ना, तो आपने 2021 की चीज़ें डाले बजाय इसके 20 के डाल रहे हो. इट मे ओनली ए रेफरेंस लिस्ट, ये अगर चाहे छोटी सी हो सकती है. अगर आपको कभी पता ना हो तो इसके लिए कभी झिझके नहीं अपने किसी कॉलीग से या सुपरवाइज़र से बात करने में कि जी मैं इसमें ये डालूं या नहीं डालूं. और ख़ास करके वो चीज़ जिसके ऊपर जिसमें से आप चीज़ें ले रहे हैं उस बिब्लियोग्राफी को मत ओमिट करें. आप ये समझ रहे हैं कि वहाँ से मैं रिसर्च ले रहा हूँ और मैं चुपके से यहाँ से रिसर्च करके बता दूँगा, वो सुपरवाइज़र जो कर रहा होता है ना उसे पता होता है और वो कहता है कि आपने वो चीज़ नहीं डाली. प्लीज़ बी करंट. ये रिवाइज़ कर रहा हूँ मैं. अब कैसे करते हैं रिसर्च प्रपोजल लिखेंगे, मस्ट बी ऑब्जेक्टिव एंड फॉर्मल. बिल्कुल फॉर्मल होने चाहिए, फ्लावरी इंग्लिश नहीं चाहिए यहाँ पे. बीइंग कॉन्साइज क्रिस्प एंड क्लियर ये होना चाहिए. एवरी क्वेरी मस्ट बी आंसर्ड इन लास्ट. जो भी आपके दिमाग में आ रहा है सवाल, वो जवाब उसका होना चाहिए. कन्फ्यूज मत छोड़ें, बिल्कुल मत. जब आप कन्फ्यूज हैं तो दूसरा कितना कन्फ्यूज होगा. ये हम लोग नहीं करते हैं, ठीक है ना. बड़ी छोटी छोटी सी गलती करते हैं, छोटी छोटी सी गलती करते हैं जब, तो वो जो होता है एवेल्युएटर वो बड़ा इची होता है, बड़ा तंग होता है कि यार पैसे भी मांग रहा है ये और उसके बाद देख भी नहीं रहा. अब आजकल तो जो आपके वर्ड परफेक्ट है उसके अंदर तो, या इसके अंदर तो सारी चीज़ें करेक्ट हो जाती हैं. इसके अंदर भी चेक करें कि आप कैसे कर रहे हैं. दूसरी चीज़ ये जो मैंने एक लफ्ज़ बीच में लिखा है, चेक दैट द टोन एंड लैंग्वेज आर एकेडमिक, ठीक है ना. आप किसी को क्रिटिसाइज जो कर रहे हैं उसके अंदर भी बड़े पोलाइटली, किसी के काम को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं तो वो भी बड़े पोलाइटली, किसी के काम को आप अप्रिशिएट कर रहे हैं
तो वो भी बड़ी पोलाइटली, बहुत ज़्यादा आप उसके ऊपर चले नहीं जाएँ कि उसने बहुत कमाल कर दिया, तीर मार लिया, ये कर लिया। नो, योर टोन शुड बी वेरी मॉडरेट, वेरी हम्बल, ठीक है। जैसे आप बात करते हैं किसी के साथ, तरीके के साथ बात करते हैं, यू आर टॉकिंग टू देम, ये चीज़ें जो है ना बड़ी गौर से देखनी है। ख़ास करके जो पैसा जो देना है ना, वो तो वैसे ही रिजेक्ट करने के उसमें बैठे होते हैं ना, उनके पास बहुत सारी आते हैं वो रिजेक्ट करने के लिए। और आप छोटी सी चीज़ें, छोटी सी चीज़ें, अच्छा फॉन्ट तो इस्तेमाल कर लें, अच्छी स्पेसिंग तो कर लें, ठीक है ना, अच्छे तरीके से तो कर लें। अब आजकल तो कलर आ गया ना, तो कलर क्यों नहीं इस्तेमाल करते? आपने थोड़े से पैसे एक्स्ट्रा लगाने होंगे जो प्रिंट आउट लेना होगा, कलर ले लें। और आजकल फोटोकॉपी इतने अच्छे हैं वहाँ पे बाहर पे, उनसे करवा लें। आपके 10 पेज की होगी, 20 पेज की होगी, कितने होंगे, 200 पेज, 200 रुपये चाहिए होंगे, 2000 रुपये चाहिए होंगे। अब 2000 में आपने अगर $1 million मांगना है तो उसको अच्छी तरह से प्रेजेंट करें। इट शुड बी वेरी थॉरली प्रेजेंटेड। आप लोग आते हैं ना तो कपड़े तो अच्छे पहन के आते हैं ना, कपड़े भी अच्छे पहन के, फिर आप डिज़ाइनर के पहन के आते हैं ना, फिर खाड़ी पे भी जाते हैं और उस जगह पे भी जाते हैं, सो कमाल के पास भी जाते हैं, तो वहाँ पर भी अच्छे कपड़े जब पहनते हैं आप, तो यहाँ पर भी एक अच्छी चीज़ें करें। लास्टली, कॉमन मिस्टेक्स टू अवॉइड, ये लास्ट है स्लाइड। मैं एक लास्ट बट वन लेता हूँ लाइन, बीइंग टू वर्डी, फेलिंग टू साइट रेलेवेंट सोर्सेज। आप बहुत अच्छे वर्ड्स इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन वे वर्ड्स आपके हैं या किसी और के हैं? किसी और के वर्ड को आपने लिया है तो आपने उस सोर्स को साइट करना होगा। अगर उस सोर्स को साइट नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा? प्लेजराइज हो जाएगा। प्लेजराइजेशन जो है वो 17% तक अलाउड है। अगर आप वो ट्रीटमेंट चलाएंगे तो 17% तक तो एलिजिबल है आप। कुछ चीज़ें आप कोट करते हैं, कुछ चीज़ें आप लेते हैं, उसके अलावा उसके बाद नहीं लेते। आपकी अपनी अंग्रेज़ी होनी चाहिए, आपके अपने वर्ड्स होने चाहिए। बड़े छोटे मैंने लिखा है सेंटेंस इस्तेमाल करें, पता चले कि आपके अपने हैं, ठीक है ना। बड़े फ्लावरी ना करें क्योंकि उससे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। इसमें से देखें कोई चीज़ पूछनी है, बड़े आराम से, ये तहम्मुल से करने वाली बातें हैं। जो भी आप काम करते हैं ना, रिसर्च का हमेशा तहम्मुल, जल्दी नहीं कि आज लास्ट डे है बस दे दो भेज दो, नहीं। ये जो लास्ट डेट और फ़ौरन भेजने वाला है ना, ये वहाँ पे आपका नाम हो जाता है कि यार इसके पास है तो प्रपोज़ल ही ऐसे ही आते हैं, या फलाने जगह जो प्रोफेसर है वो तो भेजते ही ऐसे है। नहीं, ऐसे नहीं होना चाहिए। हमेशा आराम के साथ, तसल्ली के साथ टाइपराइटर का इस्तेमाल करें, हैंड रिटन ना भेजें। आजकल बड़े आराम से टाइपराइटर मौजूद हैं, हर जगह वर्ड पर भैया वर्ड प्रोसेसर मौजूद है इसके अंदर, और बड़े अच्छी तरीके के फॉन्ट्स आए हुए हैं, बड़े अच्छी तरीके के डिज़ाइन आए हुए हैं। बहुत ज़्यादा भी नहीं ऐसा हो कि बाद जो फॉन्ट्स होते हैं वो मुश्किल फॉन्ट आप इस्तेमाल ना करें, वो जो आप शादी के कार्ड पर या बर्थडे के कार्ड पर इस्तेमाल करते हैं वो फॉन्ट ना इस्तेमाल करें, बट किसी जगह पर अगर ज़रूरत है तो वो भी इस्तेमाल कर लें। इसी तरीके से जो पिक्चर्स हैं वो भी ज़रा देख लें। और ख़ास करके ये जो बायो साइंसेज के हैं ना, मेडिकल साइंसेज के अंदर, इसके अंदर तो पिक्चर्स वगैरह जो है ना कलरफुल होनी चाहिए, ताकि जो एवेल्यूएटर है उसको समझ में आ जाए कि क्या चीज़ कहना चाह रहा है, किस तरीके से कहना चाह रहा है। अगर ब्लड सर्कुलेशन आप रेड बताएंगे तो वो अच्छा होगा, बजाय इसके कि ब्लैक बताएंगे। ये जो दो मैंने यहाँ रिसर्च सॉरी लिंक दिए हैं, मैंने 99% यहाँ से लिया है, ठीक है। किसी जगह से भी मैं ले सकता था, मैं अपने भी बना सकता था, लेकिन मैंने कहा कि ये एक टिपिकल सब प्रेजेंटेशन है, तो ये दोनों यहाँ से मैंने लिए। आप लोग भी यहाँ से देख सकते हैं, ये आपके पास लिंक सारी प्रेजेंटेशन पहुँच जाएगी, अगर आपने अपना ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, नहीं तो अवेलेबल है। क्वेश्चन एंड आंसर।
प्लीज फील फ्री। सर सबसे बड़ा इशू हम लोग जो फेस करते हैं वो ये कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी पे इन्वेस्टमेंट नहीं है। पहले अपना इंट्रोडक्शन करो। सर मेरा नाम डॉक्टर यासिर है, मैं एसोसिएट प्रोफेसर हूँ यहाँ पे मेडिकल कॉलेज में। और सर सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि HEC की कुछ ग्रांट के ऊपर लिखा होता है कि प्राइवेट सेक्टर अप्लाई नहीं कर सकते। कुछ ऐसी हैं जहाँ अप्लाई भी करो तो वो रिलक्टेंट होते हैं कि जी प्राइवेट सेक्टर की तरफ। सर इसके बारे में सर कुछ बताएं। देखिए सर हमारी प्राइवेट स्मॉल यूनिवर्सिटी है। जो आपने बात कही है बिल्कुल सही कही है। उसके अंदर ऐसा है कि कुछ रिसर्च ग्रांट टिपिकली फॉर पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी के लिए, लेकिन ज़्यादातर रिसर्च ग्रांट जो है वो ओपन होती है। चाहे किसी जगह से कॉलेज से आ जाए या आप यूनिवर्सिटी से आ जाए या किसी इदारे से आ जाए तो आप अप्लाई कर सकते हैं HEC के। लेकिन जैसे मैंने बताया कि आपकी अपनी यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रांट मौजूद है। अगर आपने कोई अच्छी रिसर्च लेबॉरेटरी बनानी है तो उसके लिए भी हम फंडिंग करने को तैयार हैं। ठीक है, तो आप लोग तो बड़े लकी हैं कि जो आपकी यूनिवर्सिटी ही आपको दे रही है। तो मेरी आपसे सबसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनी यूनिवर्सिटी की रिसर्च जो ग्रांट अवेलेबल है उसके लिए प्रपोज़ल लिखें, चाहे छोटी लिखें चाहे बड़ी लिखें। लेकिन छोटी से लिखें, 5 लाख 10 लाख उससे भी स्टार्ट करें, 1 मिलियन 2 मिलियन से स्टार्ट करें। 1 मिलियन 2 मिलियन से क्या होगा कि आपके पास कुछ रिसर्च इक्विपमेंट आ जाएंगे, कोई एक आध रिसर्च एसोसिएट आ जाएगा वगैरह वगैरह, तो उसके साथ आप कर लेंगे। अगर आप कोई रिसर्च एसोसिएट हायर करते हैं से 25,000 रुपये पर मंथ के हिसाब से, तो आपको एक साल के लिए एक बंदा मिल जाएगा वगैरह वगैरह। जी जी आप कौन हैं? I'm Dr. Sana Masood and I'm from FUCD. Sir, in continuation with Sir Yasir's question, it's not just कि being a private institute हमें कुछ grants नहीं मिलती, but हमारा age का भी bar है, because in public institutes people up to the age of 40 can apply for certain grants, और हमारे ऊपर because we are from a private institute, so up to the age of 35, ये discrepancy ठीक है बेटा। नंबर टू सर, अक्सर रिसर्च ग्रांट्स के लिए जब हम अप्लाई करते हैं बिकॉज SDGs आ गई हैं, सो वन ऑफ द कोर रिक्वायरमेंट इज दैट आवर प्रोजेक्ट शुड बी रिलेटेड टू सर्टेन SDGs। हम हेल्थ केयर के लोग हैं सर, और खासतौर पर हम तो डेंटल हेल्थ के लोग हैं। हमारी प्राइमरी हेल्थ में डेंटिस्ट्री रिकग्नाइज ही नहीं, हमारी गवर्नमेंट उसे एक हेल्थ नीड के तौर पे ही रिकग्नाइज नहीं करती। सो इट इज़ एक्सट्रीमली डिफिकल्ट फॉर अस टू फॉर्मुलेट अ प्रपोजल जो कि डेंटल हमारी फील्ड से रिलेटेड हो और वो ग्रांट विन कर सके। हाँ बेटा, वो जो आपने HEC की बात की है ना, वो इंशाल्लाह मैं बात करूँगा उनसे। आई विल ट्राई टू गेट इट रेक्टिफाई कि जो पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर की कंडीशन सही की होनी चाहिए। ठीक है, पहली बात। दूसरी बात ये है, जैसे मैं बता रहा हूँ कि अभी इस वक्त ये वहाँ पर जो है ना, ये समझा नहीं जाता HEC के अंदर कि प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटी भी रिसर्च कर सकती है। ठीक है ना, उनकी ये है कि ये प्राइवेट सेक्टर की जो भी यूनिवर्सिटी है वो सिर्फ पैसे कमाने के लिए, पैसे बनाने के लिए। अब जैसे फाउंडेशन यूनिवर्सिटी है या आगा खान है या लम्स है, इनके कुछ डिफरेंट टारगेट्स हैं और इसीलिए हमने यहाँ पर फंडिंग रखी हुई है। आप पहले इस फंडिंग को एग्जॉस्ट करें, इस दौरान हम उससे भी कोशिश करेंगे कि आपको चीज़ें मिल जाएँ। देखें SDG जो है, SDGs सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं वो 17 के 17, उसमें से आपने किसी को करना है। और आपके यहाँ से तो कोई भी प्रोजेक्ट ऐसा नहीं होगा कि जो ना विन करे। आप बताएं, यहाँ पे जो भी और इंचार्ज हैं उनके साथ बातचीत करें, एंड वी विल ट्राई टू गेट यू फंडिंग फॉर डेंटिस्ट्री ऑल्सो। ठीक, ये जो है एटीट्यूड था ना, ये अप्रोच जो थी ना, ये पहले ऊपर गवर्निंग बोर्ड में भी थी। फंडिंग वगैरह अब माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा आ गई है और काफ़ी अवेलेबल है। ठीक है ना, ये पहले शुरू के अंदर जो भी आदमी काम करता है वो यही इसी तरीके से करता है। क्योंकि देखो, एक तरफ तो पैसा कमाना है और एकदम पैसा कमाने से दूसरी तरफ आ जाओ पैसा खर्च करना है यार। तो दैट इज़ अब आप की फौजी फाउंडेशन, ये फाउंडेशन यूनिवर्सिटी का अभी तक अपना कैंपस नहीं है। ठीक है ना, इसके लिए भी हम पैसे, हमारे पास पैसे हैं,
लेकिन हम लैंड नहीं ख़रीद पा रहे, हम कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो थाना है पहले अपने आप को जो स्ट्रेंथन करने वाला था वो अप्रोच थी। अब इसी दफ़ा भी कल परसों जो मीटिंग हुई है उसके अंदर ये कहा गया है कि कितने और पैसे चाहिए, इस पैसे को खर्च करें और मिल जाएंगे। अब वो अप्रोच चेंज हो गई है तो इंशाल्लाह अब ऐसा नहीं होगा। ठीक है, पहले हो सकता है ज़रूर हुआ होगा, मैं नहीं कहता, लेकिन इंशाल्लाह अब ज़रूर आपको फंडिंग बहुत आसानी से मिल जाएगी और जितनी जल्दी खर्च करेंगे उतना ही अच्छा होगा। अब जो नए रिसर्चर नए फैकल्टी हायर कर रहे हैं वो भी हम कोशिश कर रहे हैं कि वो रिसर्चर हो, अब रिसर्चर हों ताकि फिर वो रिसर्च के पैसे को यूटिलाइज करें। अभी तो हम फाउंडेशन यूनिवर्सिटी के हम दूसरी जगह से हम फंडिंग नहीं मांग रहे। अभी तो वो जो बच्ची बात कर रही थी, अभी हम दूसरी जगह से फंडिंग मांगने वाले हैं। हम ये जो आपकी फौजी फाउंडेशन है इससे हमने फ़ंड नहीं मांगे, हमने आपकी जो क्या नाम है फर्टिलाइज़र की है फौजी फर्टिलाइज़र उससे पैसे नहीं मांगे। इनके पास तो ये दूसरी यूनिवर्सिटी को पैसे दे रहे हैं, हमारी यूनिवर्सिटी के पास पैसे नहीं हैं। तो बेटा आप ये जो लेक्चर है ये जो प्रेजेंटेशन है ये उस डायरेक्शन में पहला स्टेप है, हम और भी करेंगे और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आप देखेंगे आपके वाइस चांसलर आपके पास आएंगे बजाय इसके कि आप उनके पास जाएंगे। ऐसा है कि ये और एक बनाए हैं ना, और एक का बेसिक पर्पज़ ही यही है कि जो आपके पेपर वर्क है ना वो ये कर दें। ठीक है ना, नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, ऐसा होगा। इसलिए होगा क्योंकि अभी जो है ना और एक अभी इन द प्रोसेस ऑफ मेकिंग है, और एक के पास पहले कुछ था ही नहीं तो और एक आपके पास कैसे आता है। अब और एक के पास है, अब इनके पास जो है ना वो क्या कहते हैं SOPs जो है ना वो डिफरेंट हो गए। पहले ये था कि पैसे बचाना था, अब टारगेट ये पैसे खर्च करना है। जब पैसे खर्च करना होगा तो वो ये रिसर्चर को ढूंढेंगे, जो रिसर्चर को ढूंढेंगे तो उसे रिसर्च प्रपोज़ल लिखवाएंगे। और रिसर्च प्रपोज़ल ऐसे नहीं कि वो आपने इन्होंने कह दिया और आपने लिख दिया और आपने कह दिया इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, ऐसे नहीं होगा। क्योंकि इन्होंने रिसर्च ग्रांट आगे आपके लिए विन करनी है, तो दे हैव टू विन द ग्रांट, नॉट यू। इन्होंने ऊपर जाकर उस कमेटी से विन करनी है। तो इनकी अप्रोच है क्यों इन्होंने मुझे बुलाया, मैं तो यहाँ पे मेरा काम जो था ना बेसिकली तो एडमिनिस्ट्रेशन को था। मैं तो अगर मुझे बुलाते ये कि किस तरीके से टीचर को रिटेन किया जाता है, किस तरीके से टीचर्स को आगे क्वालिफाई किया जाता है, ये किस तरह से टीचर्स की डेवलपमेंट होती है, तो वो तो मैं मेरा फील्ड था। ये जो फील्ड में इन्होंने मुझे बुलाया है वो इसीलिए बुलाया है कि ये अब चाहते हैं कि रिसर्च होनी चाहिए। यहाँ पर जो हम लोग गवर्निंग बोर्ड पे बैठे हुए पूछ रहे होते हैं कि आपके पास कितने PhD हैं। अब पहले कहते थे कि PhD इसकी तनख्वाह ज़्यादा देनी पड़ेगी, 1.5 लाख देनी पड़ेगी, 2 लाख देनी पड़ेगी, और ये जो लेक्चरर है मतलब उसको 1 लाख देनी पड़ेगी, तो उससे काम चला लो। नहीं, ऐसा नहीं। अब ये लोग ज़्यादा से ज़्यादा PhD रखना चाहेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च ग्रांट लेंगे, लेके आएंगे। ये जो वाइस चांसलर का जो काम होगा ना, जो रेक्टर है वाइस चांसलर उसका जो काम होगा ये रिसर्च ग्रांट लेके आने का। कॉमसेट्स के अंदर जिस वक्त मैंने छोड़ा था उस वक्त तकरीबन कोई 3 अरब नहीं 300 मिलियन की, जो 300 मिलियन की ग्रांट थी उनके पास रिसर्च। ठीक है, 300 मिलियन की ग्रांट रिसर्च की थी लोगों के पास, तो अब आपके पास भी आएगी। अब जैसे उसने बताया तो अब हम जाके HEC से बात तो करेंगे ना, आपके वाइस चांसलर जाके बात करेंगे, यार लड़ेंगे वहाँ पे कि जी हमें भी फंडिंग दो, तो हम आपके लिए ये चीज़ें ओपन करेंगे। ठीक है, और आप कोई घबराए नहीं। देखो आप भी नए थे, ये भी नए थे, ये इस यूनिवर्सिटी में नई थी। इस यूनिवर्सिटी में तो पहले ये था कि टीचिंग कर लो, अब कहना नहीं चाहिए यहाँ बैठ के। फौज में रिसर्च का कॉन्सेप्ट तो नहीं था ना, लेकिन अब फौज में भी रिसर्च है, उसके अंदर भी अब नई चीज़ें हैं। अब JF-17 तो बना लिया, बहुत अच्छा बन गया, चाइनीज से मिलके बना लिया। अब आगे क्या करेंगे, आगे खुद बना रहे हैं, आगे नए बना रहे हैं, उसके अंदर मेटल को भी देख रहे हैं, उसके अंदर एवियोनिक्स को भी देख रहे हैं, उसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स को भी देख रहे हैं, उसके अंदर ट्रेनिंग को भी देख रहे हैं, क्योंकि वो हमने खुद बनाना है, रिसर्च करनी पड़ेगी। ठीक है, इसी तरीके से जो बॉम्बर्स हैं वो नए तरीके के आ गए, जो रडार में भी नहीं आते, अब उस तरह के रडार को रडार नए बना रहे वगैरह वगैरह। तो अभी रिसर्च में आ गए, फौज भी रिसर्च में आ गई, और जो फौज का आपका जो डायरेक्टर है ही इज़ वेरी प्रो टू रिसर्च। ठीक है, और सर जी जी प्लीज प्लीज आप बोलो। ओके सर, आई वांट टू रीइंफोर्स अ कमेंट व्हाइल डूइंग रिसर्च। आई एम डॉक्टर मेरा मंसूरी सर, एसोसिएट प्रोफेसर एट URC। व्हाइल वी आर डूइंग रिसर्च वी आर फ्रॉम डेवलपिंग कंट्री एंड वी हैव फेल्ट ऑल ऑफ अस हैव फेल्ट इनपरफेक्ट कंडीशंस, not internally but externally.
and few of those imperfect conditions lead us to unforeseen circumstances that we have not mentioned in our research proposal. And when those things come up during research, I want an opinion how to tackle them. What would be the best solution? Sorry. देखें जो आप जो बात कर रहे हैं वेरी टिपिकल ये जो चीज़ होनी ही होनी है जब बच्चा चलेगा तो गिरेगा। अब कल मैं लाहौर में था अपने नवासे के साथ खेल रहा था और वो खेलते खेलते तकरीबन 20 दफ़ा गिरा होगा। मैं बड़ा परेशान था, उसकी माँ नहीं परेशान थी। उसने कहा हो सकता है कि जब मेरे बच्चे उस वक्त जवान हो रहे होंगे मतलब बड़े होंगे तो शायद वो भी गिरते होंगे। तो ये जो चीज़ें आपके पास हैं ये बिल्कुल टिपिकल है क्योंकि दोनों तरफ से है ना, आप रिसर्चर हैं आपको भी उस चीज़ का पता नहीं है, दूसरी तरफ से ये लोग भी सप्लायर हैं इनको भी पता नहीं है। नाउ इन द गवर्निंग बोर्ड, इन द एग्जीक्यूटिव कमेटी, इन द एकेडमिक काउंसिल, सब जगह यही डिस्कस हो रहा है, इस यूनिवर्सिटी को चेंज करना है। अब इस वक्त आजकल जो बातचीत हो रही है कि नया जो कैंपस बनेगा उसके अंदर ये लेबॉरेटरीज वहाँ लेके जाएं, ये यहाँ लेके जाएं, सबने कहा यहीं रखो। और हम ये चाहते हैं कि आपके जो मेडिकल कॉलेज हैं या आपके जो मेडिकल या हॉस्पिटल है ये एक टॉप क्लास हो जाए किसी भी एक एरिया के अंदर, इस वक्त हमारी ख्वाहिश है। अगर दो हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, तीन हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। एंड वी आर विलिंग टू इन्वेस्ट, बहुत पैसा है हमारे पास, हमारे पास का मतलब गवर्निंग बोर्ड के पास बहुत पैसा है। आप लोग एक दफ़ा लाए तो सही, जैसे मैंने बताया कि पहली तो ये लोग तैयार नहीं थे, रेक्टर से लेके नीचे तक वो यार पैसे कम, और वो जो थे ना ऊपर बैठे हुए टॉप पे गवर्निंग बोर्ड के चेयरमैन वो भी ये कहते थे पैसे बचाओ। अब वो ऐसा नहीं कहते, अब वो कहते हैं यार ये खर्च तो करो तुम और लेके आओ। तो उस दिन जो प्रोफेसर वहाँ बैठे हुए थे उसके अंदर उनसे कहा यार खर्च करो इसको, 30-32 मिलियन है ये आपके पास है, आप इसको खर्च करें और इंशाल्लाह और पैसे मिल जाएंगे रिसर्च के अंदर। मेरी आपसे जो मेडिकल साइड से ज़्यादा लोग हैं आप, और माशाल्लाह से ये बड़ी अच्छी बात है कि आप लोग ये काम कर रहे हैं। आप किसी एक सब्जेक्ट के अंदर रिसर्च का सेंटर बना दें, रिसर्च सेंटर टॉप क्लास, जिसके अंदर बैठे हुए जो काम हो रहा हो 5 बजे के बाद हो रहा हो, 5 बजे के बाद हो रहा हो, 9 बजे, 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे तो काम हो रहा है, जो रिसर्च की असली स्प्रिट है उस वक्त जब काम हो रहा होगा तो फिर ये बात होगी। मैंने अपने प्रोफेसर से पूछा, मैं इंग्लैंड में जब था, कि मैंने कहा कि क्या वजह है कि आप इसको कहते हैं कि बड़ी अच्छी रिसर्च यूनिवर्सिटी है, तो उसने कहा जुनैद यू स्टे हियर आफ्टर 7 o'clock, इफ़ यू सी द लाइट्स आर ओपन इन ऑल दी डिपार्टमेंट्स देन द थिंग्स आर हैपनिंग एंड दैट्स हाउ दिस यूनिवर्सिटी इज़ नोन। तो अगर रात के बाद अगर आप बैठे हैं और आप काम कर रहे हो तो फिर बात बनती है। अब रात के बाद मैं थोड़ी सी एक और बात बताता चलूँ अपने एक्सपीरियंस पे। मैं जो है ना बच्चियों को, पाकिस्तानी बच्चियों को ख़ास तौर से ये नहीं कहता कि 5 बजे के बाद आप यहाँ रहें, चाहे वो रिसर्चर हो, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो कुछ, क्योंकि उनके पास डबल लाइफ होती है, एक ये लाइफ होती है, एक घर की लाइफ होती है, वो शादीशुदा हो या गैर शादीशुदा हो उसकी सेकेंड लाइफ होती है। अब 5 बजे के बाद उसको नहीं बैठना चाहिए। अब 5 बजे के बाद जब वो नहीं बैठेगी तो और कौन बैठेगा? उसके लिए मैं आपसे आपको एडवाइस करता हूँ कि आप यंग रिसर्चर्स लेना चाहिए, जब भी पहले रिसर्च ग्रांट लिखें आप रिसर्च एसोसिएट भर्ती करें, वो रिसर्च एसोसिएट जो कि MSc पास हो, जो MS किया हुआ हो उसको भर्ती करें। उसको जॉब भी नहीं मिल रही होती है और उसको ट्रेनिंग भी चाहिए होती है, वो बैठेगा शाम को, बैठेगा 5 बजे भी बैठेगा, 8 बजे भी बैठेगा, 12 बजे भी बैठेगा। तो वो ये रिसर्च प्रपोजल में हमेशा बिल्ट इन करें कि 1-2 रिसर्च एसोसिएट ज़रूर हों जो आपका काम कर सके, जो आपके हैंड वर्क कर सके, आपका लेग वर्क कर सके, आपने माइंड वर्क तो आपने खुद करना होगा, तो ये रिसर्च प्रपोजल में ज़रूर डालें जब भी काम कर रहे हैं। और रिसर्च प्रपोजल जो लिखे, देखिए अगर आपने रिसर्च प्रपोजल लिखा और आप 7-8 लोगों ने लिखा और 7-8 लोगों ने एक बंदा लिया तो आपके अंदर ह्यूमन रिसोर्सेज कितनी बढ़ गई। और इसके अंदर बेसिकली ह्यूमन रिसोर्स चाहिए होती है, ब्रेन रिसोर्सेज चाहिए होती है, बाकी कोई चीज़ नहीं चाहिए होती, इक्विपमेंट वगैरह आ जाता है, इक्विपमेंट की चीज़ नहीं। हाँ जी, और कोई सवाल? जी सर, माय नेम इज डॉक्टर साइमन सर फ्रॉम MFURC। सर, ये जो अभी आपने बात की है कि
खुवातीन के बारे में भी कि जी ऑब्वियसली वो घर को भी इनको आफ्टर करती हैं, लेकिन कुछ ऐसी खुवातीन होती हैं जो जेन्युइनली रिसर्च करना चाहती हैं. तो एचएससी की जो पॉलिसीज हैं उनके मुताबिक हमारे पे वर्कलोड इतना ज़्यादा होता है कि हम मॉर्निंग टाइम हमारे सेशन टाइम ही होता और ना ही इतना पुरसकून माहौल होता है. आप क्लास में जा रहे हैं वापस आ रहे हैं. कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में तो ऐसा मैंने नहीं देखा कहीं भी कि भाई वहाँ रिसर्चर्स से ज़्यादा से बैठते हैं और टाइम निकालते हैं और प्रॉपर रिसर्च होती है. सेकंड मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं जब भी स्टूडेंट्स को रिसर्च कराती हूँ तो मैं ये देखती हूँ कि हमारे यहाँ थिंकिंग कोई बैचलर्स के साथ जो है वो अपनी सारी इनपुट देनी पड़ती है. तो आप इसके बारे में क्या सजेशंस देंगे, हाउ कैन यू प्रमोट सच जेन्युइननेस एंड थिंकिंग स्किल्स इन स्टूडेंट्स और दूसरा टाइम मैनेजमेंट के हवाले से? देखें, पहली चीज़ ये, आप यूनिवर्सिटी में आप अपना सिलेबस खुद बनाते हैं, ठीक है ना, खुद सिलेबस बनाते हैं आप, किसी और कोई नहीं करता, थोड़ा थोड़ा बहुत एचएससी कर लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर खुद आप पढ़ाते हैं, खुद आप इम्तिहान लेते हैं. तो अब आपने खुद ही उसके अंदर थिंकिंग कैपेबिलिटी डेवलप करनी है. आप किसी और के साथ शिकायत नहीं कर सकते. 4 साल आपके पास होता है, 5 साल आपके पास होता है, तो आप देखें आप उसके अंदर अगर नहीं कर सकते डेवलप तो क्या चीज़ है. मैंने जितनी भी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में देखा है, सबसे सीनियर प्रोफेसर जो है ना वो फर्स्ट ईयर की क्लास पढ़ाता है. फर्स्ट ईयर की क्लास किस लिए पढ़ाता है, वो देख लेता है कि इसमें से बच्चा कौन सा रिसर्च करने वाला है, कौन सा बच्चा जो है वो थिंकिंग वाला है. तो मैं आपसे ये कहूँगा कि जब भी आपने कोई रिसर्च करनी हो, जो सीनियर प्रोफेसर है वो सबसे पहले फर्स्ट ईयर की क्लास पढ़े, फर्स्ट सेमेस्टर की क्लास पढ़े अपने सब्जेक्ट की, यानी कि इंग्लिश पढ़ानी शुरू कर दें, नहीं तो फर्स्ट सेमेस्टर की जो भी पहली क्लास है वो आप पढ़ाएं. उसमें से आपको बच्चे का पता चल जाएगा और बच्चे की आप आगे की वो चीज़ें सेट कर देंगे. दूसरी चीज़ ये टाइम मैनेजमेंट का, मैंने ये किया, जब अपने बता देता हूँ, मैंने देखा ये कि हम लोग जो फैकल्टी मेंबर हैं, ख़ास करके वो बच्ची हैं, दो तरह की हैं, कि यंग हैं उनके बच्चे छोटे हैं, तो कहाँ रहें, तो मैंने उनके लिए डे केयर सेंटर बनाया जिसके अंदर वो बच्चों को अपने रख सकती हैं, पहली बात. दूसरी बात ये है कि वो हमारे यहाँ जो कैंटीन थी वो बहुत अच्छी थी, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का खाना होता था. तो सबसे पहले वो सुबह सुबह आके पहले पूछ लेते थे कैंटीन से क्या पका है. उसने कहा जी आज बिरयानी पकी, ओहो 2 बॉक्सेस मेरे लिए रख देना. उसने क्या पकाया आज, चिकन जाल फ्रेजी, अच्छा 2 मेरे लिए रख देना. तो वो बॉक्सेस में सुबह ही उसके लिए पैक होकर रख जाता था. शाम को जब वो घर जाती थी तो मियाँ रोज़ाना डिफरेंट तरह का खाना खाता था तो उसको अच्छा पसंद आता था. ठीक है, बच्चा भी ये है कि आपने अगर फीड करना है तो आप चले जाएँ वहाँ पे, आपने बच्चे को देखना है तो आप चले जाएँ, नो मसला. ये आपने अपने आप खुद करना है, कोई और नहीं करेगा आगे. ठीक है, दैट्स व्हाट यू हैव टू डू इट. एचईसी की देखें, जब आप रिसर्च करने शुरू हो जाएँ तो आपका लोड खुद ब खुद कम हो जाता है. जब आप रिसर्च नहीं करेंगी तो आपका लोड तो ज़्यादा होगा ही होगा, 3 कोर्स पढ़ाना पड़ेंगे. फिर मैंने जैसे बताया, ये यूनिवर्सिटी एक कमाऊ यूनिवर्सिटी से हट के थोड़ी सी डिफरेंट जा रही है, तब आपको टाइम भी मिलेगा यहाँ से और टाइम के साथ साथ सपोर्ट भी मिलेगी आपको रिसर्च करने की. आप सुबह आएँ, दोपहर आएँ, शाम आएँ और आप देख लें लेबॉरेटरी में काम हो रहा है, रात को आएँ, मर्जी आए, जिस मर्जी आए काम कर रहा है. तो वो थिंकिंग अब चेंज हो रही है. ये चीज़ जो है ना, मैं यस्टरडे की बात नहीं कर सकता, क्योंकि यस्टरडे नेगेटिव होगा, बिल्कुल डेफिनेटली होगा, क्योंकि ये इसकी अप्रोच ही डिफरेंट थी, फोकस ही डिफरेंट था. अब ये नया फोकस आ रहा है तो इंशाल्लाह कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. जी बेटा, हम जब ग्रांट के लिए अप्लाई करते हैं मेनी टाइम्स हमारी एचसी, क्योंकि हमने ज़्यादातर एक्सटर्नल ग्रांट्स के लिए तक रिजेक्ट कर देती है ऑन द प्रीटेक्स्ट कि आप अपनी लैब्स डेवलप करना चाह रहे हैं हमसे फंडिंग लेके. फॉर इंस्टेंस सीबीसीटी हमें बनाना चाहते हैं, तो वी आर प्रोजेक्ट गॉट रिजेक्टेड कि आप तो अपनी लैब हमारी इस ग्रांट या प्रपोजल से. एनीथिंग इन दिस रिगार्ड सर? एंड सेकेंडली सर, जैसे आपने भी कहा कि देयर वाज अ टाइम कि हाईएस्ट डिग्री ऑफ क्वालिफिकेशन वाज बीएससी, फिर एमएससी आया, फिर हमने डिसाइड किया कि हमें पीएचडीज चाहिए जो आगे यूनिवर्सिटी एजुकेशन को प्रोसीड करें. माय सब्जेक्ट विच इज़ कम्युनिटी डे हिस्ट्री एंड एज पर पीएमडीसी रूल्स हैज़ टू बी टॉट बाय समवन क्वालिफाइड इन डेंटल पब्लिक हेल्थ और डेंटल कम्युनिटी डे हिस्ट्री. नाउ दिस सब्जेक्ट डज नॉट इवन एग्जिस्ट इन पाकिस्तान एट पोस्ट ग्रेजुएट लेवल.
सो हम किस तरह से हमारी यूनिवर्सिटी इस सब्जेक्ट में फैकल्टी डेवलपमेंट को इन्विजन करती है, क्या हम ये आपके सब्जेक्ट में नहीं है, बहुत सारे जितने भी नए सब्जेक्ट्स आ रहे हैं ना, नए सब्जेक्ट्स जो आ रहे हैं उनके लिए प्रॉब्लम ये आ रही है। उसके लिए तरीक़ेकार ये होता है कि एक आदमी पढ़ ले, ठीक है ना, एक आदमी पढ़ ले अच्छी तरीके से। जैसे अब ये कंप्यूटर साइंस जब ये आया था तो कंप्यूटर साइंटिस्ट थे ही नहीं, मैथमेटिशियन जो थे, फिजिसिस्ट थे, उन लोगों ने ये पढ़ लिया और पढ़ने के बाद फिर ये आगे पढ़ाया। तो इसी तरीके से कोई एक आदमी पढ़ ले और उसके बाद 5-10 को पढ़ा ले और वो कोर्स ऑफर करें, उस कोर्सेज को रजिस्टर करें आप लोग और उस कोर्स से क्वालिफाई करें, ठीक है ना। तो ये एक तरीक़ेकार होता है करने का। लेकिन HEC जो बात कह रही है वो अपनी जगह सही कह रही है। तो इसके अंदर तरीक़ेकार ये होता है कि आप अपने रेक्टर को कहें या अपने रजिस्ट्रार को कहें कि जो कि वहाँ पर जाके हाई अप से मिले, ठीक है ना। और कोई इसमें बुराई भी नहीं है कि अगर लैब सेटअप हो गई तो क्या हुआ, अच्छी अपने पाकिस्तान में हो रही है ना, कहीं कहीं फैसिलिटी आ रही है तो वो ऊपर जाके बात करें, क्योंकि नीचे वाला जो एवेल्यूएटर है उसने तो यही कहना है, ठीक है। ऊपर अगर कोई आपने NMR लेना है, कोई और चीज़ लेनी है, तो वो अगर इतने मिलियन का, 80 मिलियन का अगर आपने वो ख़रीदना ही है तो आप उसे कहेंगे यार ये हम ख़रीदना चाहते हैं, ये हमारे हॉस्पिटल के लिए चाहिए, एंड दैट्स हाउ यू कैन टेक दैट वन। जी लास्ट क्वेश्चन अगर है, नहीं है तो वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच, नाइस टॉकिंग टू यू, हैड दिस नाइस सेशन विद अस। जो चीज़ें आपको प्रेजेंट की जाती हैं इन फोरम्स पे, उसका मकसद, वो चीज़ें आपको मालूम होती हैं बहुत सारी, लेकिन उनका मकसद ये होता है कि ये जो टर्मिनोलॉजीज हैं ये बिल्कुल हमारे जहनों में जो इनग्रेव हो जाएं और इस तरीके से ये एक जो है कल्चर डिवेलप करती है। आपका एटीट्यूड चेंज होगा उससे वो सारा कल्चर चेंज होगा और वो हम चीज़ों को एक डिफरेंट टेक होगी हमारी, हम उसको इनोवेटिव वे में प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की तरफ जाएंगे। और बहुत यूजफुल सेशन था, आपके क्वेश्चंस एंड पे ज़्यादातर जो थे वो तो खैर पॉलिसी मैटर्स से रिलेटेड थे, रिसर्च पर भी कुछ क्वेश्चंस आए, डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छे तरीके से उसको जो है आप तक पहुँचाया। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ सर आपका, आपने टाइम निकाला, आप सबका भी, कि आपने बड़ी पैशन से सुना और एंड पे जो आपके क्वेश्चंस की रेलेवेंस थी वो बता रही थी कि यू टुक इंटरेस्ट इन द होल डिस्कशन एंड वी होप दैट वी विल मूव टुवर्ड दीज फंडेड प्रोजेक्ट्स नाउ, वी विल स्टार्ट राइटिंग दीज रिसर्च प्रोजेक्ट प्रपोजल्स एंड थैंक यू वेरी मच। एक मज़ा तो उस वक्त आता है ना जब आदमी खाना खा ले और फिर दूसरे कहे हाँ मज़ा आया, तो मैंने भी खाना खाया, लेकिन मज़ा उस वक्त आएगा जब आप सब लोग एक रिसर्च प्रपोजल लिख लेंगे। डन, यस सर, वेरी गुड। तो अगर ये प्रपोजल आप लिख लें और इतने प्रपोजल आ जाएं सर के पास, ठीक है ना, फिर मैं इनके पीछे पढ़ूंगा कि यार ये फंडिंग करो, कुछ ढीले ढीले से नहीं, आप रिसर्च प्रपोजल लिखे ना, देखें ये तो एक ऐसे सीखेंगे जो जिन्होंने पहले नहीं लिखी, जिन्होंने लिखी हो तो लिख लेंगे, तो माशाल्लाह माशाल्लाह, फिर हम भी बड़ी खुशी से कह सकेंगे वहाँ पर गवर्निंग बोर्ड पे कि यहाँ पे अच्छे रिसर्च प्रोजेक्ट्स लिखे जा रहे हैं और ये जो अच्छे प्रोजेक्ट्स लिखे जाएँ तो फिर उसको हम HEC भी लेके जाएंगे उनमें से जो ये कहेंगे, एंड दैट्स व्हाट आई टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक इट टू द HEC। वो जो बेटी कह रही थी तो इंशाल्लाह ज़रूर HEC भी लेके जाएंगे, पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन भी ले जाएंगे और कहीं बाहर भी लेके जाएंगे। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू जनाब। ताली को मज़ेदार तो नहीं बजाई। रिफ्रेशमेंट का छोटा सा बंदोबस्त किया यूनिवर्सिटी ने आपके लिए निश्चित कैफे में, तो हमें ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा।
मोस्ट इम्पोर्टेंटली क्योंकि मैं यहाँ पे ऑरिकल का रिप्रेजेंटेटिव हूँ, एक बात ऐड करना चाहूँगा क्योंकि एक थोड़ा सा मिसिंग फैक्टर मुझे लग रहा था, एचईसी की और बहुत सारी फंडिंग एजेंसीज की एक कॉल आती है तो उसमें रिसर्च इंटेंसिव की कैटेगरी डिफाइन कर दी गई है। सम 32 यूनिवर्सिटीज आर रिसर्च इंटेंसिव एंड दे कैन बी द प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर। वी आर नॉट फंडिंग इन, अनफॉर्चुनेटली वी आर नॉट इन दैट लिस्ट। सो हम उसका हल निकाल सकते हैं, उसका हल ये है हम पुल अप करेंगे, सर एक रिसर्च इंटेंसिव यूनिवर्सिटी है, मैं एक नॉन रिसर्च इंटेंसिव, मैं इनके पास जाऊंगा सर मेरा एक आइडिया है, हम दोनों मिलके बैठ के बात करेंगे, फाउंडेशन डाओ के पास जाती है, फाउंडेशन के नेट के पास जाती है, क्योंकि हमारा आइडिया है, हम बैठ के डिस्कस करते हैं, वो आइडिया दोनों की ओनरशिप रहेगा, सर लीड करेंगे, मैं सर को एज अ को प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर असिस्ट करूंगा। सो थिंग्स आर मूविंग लाइक दैट, यूनिवर्सिटीज में अब इंटरडिसिप्लिनरी इंटर यूनिवर्सिटी रिसर्च हो रही है। अगर आपको पार्टनर ढूंढने में कोई मुश्किल है, मैं यहाँ खुले हम सबको अनाउंसमेंट कर रहा हूँ कि मैं ऑलरेडी यहाँ पे काम कर रहा हूँ, प्लीज़ रीच आउट, हम आपकी हेल्प करेंगे। मैं ऑलरेडी FUCN के साथ एक पब्लिक सेक्टर ग्रांट के लिए काम कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह WHO से और USAID से हमें यस की कॉल आई है और हम उसके प्रपोजल पे काम कर रहे हैं। और जब मैं HSA में कॉन्फ्रेंस अटेंड करने जा रही हूँ तो पता चलता है कि हमारी यूनिवर्सिटी से हमारे रेक्टर वहाँ पे कीनोट स्पीकर हैं, लेकिन हमें मालूम है कि लोग माय नेम इज अब्दुल मोहित कुरैशी, आई एम लीडिंग द यूनिवर्सिटी इंडस्ट्रियल लिंकेजेस टू बोथ कैंपसेस। फॉर एनी काइंड ऑफ लिंकेजेस यू कैन रीच आउट टू अस, हम मिलकर इंशाल्लाह दूसरी यूनिवर्सिटी से साथ मिलकर चलेंगे। थैंक यू वेरी मच।